दोस्तों यहाँ गोलुआ आता है और देखता है कि एक गाड़ी में केले लटके होते हैं, तो उसमें घुसकर केला खाने लगता है। तभी उसके मम्मी पापा आते हैं और उस जेल में ताला डाल देते हैं और उसके पापा चाबी गटक जाते हैं क्योंकि गोलुआ को ज्यादा खाना खाने की बीमारी थी और गोलुआ चिल्लाने लगता है। तभी उसके मम्मी पापा गाड़ी पर बैठकर जैसे ही गाड़ी चलाते हैं तो जेल पीछे ही गिर जाती और गोलुआ जेल तोड़कर बाहर निकल आता तो केला खाते हुए भाग जाता है। और इधर उसके मम्मी पापा डॉक्टर के पास आते हैं तो कहते हैं मैं गोलुआ को ले आया। तो डॉक्टर लोग जाकर देख तो सिर्फ गाड़ी थी, जेल गायब थी। तो डॉक्टर लोग गुस्से से गोलुआ के मम्मी पापा को धो डालते हैं और उन्हें काला भूत चुड़ैल बना देते हैं। दोस्तों आपको आपकी माँ बाप की कसम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।